करना चाहिए। स्मरणीय में कौन सा प्रत्यय है? अनियत। अनियत, जो कि यहाँ पर मन जो है नपुंसक है, इसलिए यहाँ पर अनियत का क्या बन गया है? क्या लग गया? समझ में आया? तो अनियत वत्सा सत्यम वदनीयम, मतलब वत्सा यानी वाणी से, वत्सा यानी वाणी से लगातार, वद यानी बोलना चाहिए, बोलना चाहिए। लोक हितम मम करणीयम, और हमेशा अपने मन में ये विचार होना चाहिए कि मेरे द्वारा लोक हित किया जाना चाहिए। फिर बता, न भोग गवने है न सुख से